आप किस पंचायत के वार्ड सदस्य हैं? बनौल पंचायत 8 नंबर वार्ड के। अच्छा, क्या मांग रखे हुए आप लोग यहाँ आज धरना दे रहे हैं? मांग हम लोगों का यही है कि सरकार जो है हम लोगों को खाता खुलवा करके झुनझुना पकड़ा दिया। अच्छा, कि बजाते रहिए झुनझुना को, और झुनझुना बजा रहे हैं। जो भी राशि आता है मुखिया जी के खाते में आता है, और मुखिया जी और सचिव और ब्लॉक मिल करके जो है तो उस काम को जो है लपेट लेते हैं। लेकिन किसी वार्ड मेंबर से अगर मेरे वार्ड में काम हो रहा है, हमसे कुछ नहीं पूछा जाता है, न कुछ समझा जाता है, और वो काम कर लिए जैसे तैसे राशि निकाल लिए, और न हम लोगों को कोई काम देते हैं वार्ड में करने के लिए। हम लोग खोल के अभी हमारे बनौल में जो 8 नंबर वार्ड में नाला खुला हुआ है, नाला के ऊपर से पानी चल रहा है, लेकिन उसको ऊंचीकरण कराने के लिए और उसका स्लैब देने के लिए मुखिया को, पंचायत सचिव को कह करके थक गए हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। आज तक कोई सुनवाई है। दूसरी बात कि 500 रुपया जो हम लोगों को सरकार भीख दिया है, भीख, जिसमें 1 महीना चाय भी नहीं हम पी सकते, वो भी राशि हम लोगों को समय पर 500 रुपया नहीं मिलता है। तो जितना भी बात है ये सब हम लोगों को ठगने का काम किया है, और जैसे हम लोगों को ठगने का काम किया है तो हम लोग भी उसको ठगने का काम करेंगे। पूरे वार्ड मेंबर पूरे बिहार के एकजुट होकर के, और उसको भी ठगने का काम हम लोग करेंगे। हम लोगों का राशि ये जो जल नल आगे गाड़ दिया, गाड़ने के बाद अब हम लोगों के चार्ज में आया तो हम लोगों के गर्दन पर मुखिया चढ़ा हुआ है कि चालू करके रखो, चालू करके रखो। अरे मुखिया जी का गुलाम हम बनने हुए हैं, लेकिन उसका जो 2000 रुपया अनुरक्षक का मिलता है वो भी हम लोगों को नहीं मिल रहा है। कहने जाइए तो मुखिया आजकल, सचिव आजकल कह करके टालता है। बस यही हम लोगों का दुख दर्द है इसमें। जहाँ तक हो आप लोग अपने स्तर से भी सरकार को कहिए कि इन लोगों का मान सम्मान रखा जाए, और नहीं तो वार्ड मेंबर रहने से ही क्या फ़ायदा है। यहाँ तो मिली भगत से सब चूस लेते हैं, मध का रस मुखिया जी और सचिव और प्रखंड चूस करके अपना खा लेते हैं। बस यही धरातल पर विकास धरातल पर कोई